लहराती पहाड़ियों और चमचमाती नदियों के बीच बसे एक अनोखे छोटे शहर में ओलिवर नाम का एक जिज्ञासु लड़का और उसका वफादार साथी मैक्स नाम का एक गोल्डन रिट्रीवर रहता था। ओलिवर और मैक्स अविभाज्य थे। ओलिवर जहां भी जाता, मैक्स निश्चित रूप से उसका अनुसरण करता। उनका रोमांच हर सुबह उगते सूरज के साथ शुरू होता था। ओलिवर अपनी साइकिल पर बैठता था, मैक्स अनियंत्रित उत्साह के साथ उसके साथ साथ चलता था। उन्होंने घास के मैदानों का पता लगाया, मनमोहक जंगलों में घूमे और नदी के किनारे दौड़ लगाई। मैक्स की हिलती हुई पूंछ और ओलिवर की संक्रामक हंसी ने हवा में ऐसा बंधन पैदा कर दिया जिसे शब्द कभी भी कैद नहीं कर सकते। गर्मियों की एक दोपहर में अप्रत्याशित रूप से एक तूफानी बादल इकट्ठा हो गया, जिससे मूसलाधार बारिश होने लगी। शरण की तलाश में ओलिवर और मैक्स ने जंगल के भीतर एक आरामदायक